अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी ये हमारे मोहतरम भाई हाफ़िज़ कैसर साहब लाहौर से, ये उनके लिए 4 अयान समानी के चिक्स हैं जी, और 6 ब्लू आस्ट्रलोप के और 6 ब्लैक आस्ट्रलोप के हैं जी। और ये पार्सल जो है वो तैयार कर रहा हूँ मैं उनके लिए, और ये अभी जाके हम कार्गो करेंगे लाहौर के लिए। लाहौर सियालकोट लारी अड्डे से लाहौर की रवानगी के लिए इनको हम तैयार कर रहे हैं। तो इंशाअल्लाह ताला ये 2-2.5 घंटे में लाहौर पहुंच जाएंगे जी। हाफ़िज़ साहब के नसीब में करे अल्लाह ताला, और ये बड़े ही खूबसूरत बनेंगे, और हाफ़िज़ साहब को अल्लाह ताला नसीब करे उनके खूबसूरतियाँ, और उनको इंजॉय करने के लिए ज़िंदगी तंदुरुस्ती अता करे जी, आमीन।